एक छोटे से गांव में रामू नाम का एक गरीब किसान रहता था। उसके पास ज्यादा जमीन नहीं थी, लेकिन उसके पास एक गधा था जिसका नाम था मोती। मोती सिर्फ एक जानवर नहीं था, बल्कि रामू का सबसे अच्छा दोस्त था। रामू रोज सुबह सूरज निकलने से पहले उठ जाता था। वो मोती के सिर पर प्यार से हाथ फेरता और कहता, चल मोती, आज भी हमें मेहनत करनी है, तभी हमारा घर चलेगा। मोती जैसे उसकी बात समझता था, वो चुपचाप खड़ा रहता और रामू का सारा सामान अपनी पीठ पर उठा लेता। दोनों रोज खेत में जाते, अनाज लाते और बाजार तक पहुंचाते। मोती कभी थकने की शिकायत नहीं करता था। चाहे धूप हो या बारिश, वो हमेशा रामू का साथ देता था। एक दिन बहुत तेज धूप थी, जमीन तप रही थी। रामू बहुत थक गया था और पास के पेड़ के नीचे बैठ गया। लेकिन मोती अभी भी खड़ा था, क्योंकि उसकी पीठ पर अनाज की बोरियां थी। रामू ने देखा और तुरंत उठकर बोला, अरे मोती, तू भी तो थक गया होगा। मैं कितना स्वार्थी हूँ, सिर्फ अपने बारे में सोच रहा था। उसने तुरंत बोरी नीचे उतारी और मोती को पानी पिलाया। मोती ने धीरे से अपनी आंखें झपकाईं, जैसे वो रामू को धन्यवाद कह रहा हो। समय बीतता गया। एक दिन गांव में बहुत तेज बारिश हुई। नदी का पानी बढ़ गया। रामू को अपनी फसल बचाने के लिए जल्दी से अनाज घर ले जाना था, लेकिन रास्ते में कीचड़ बहुत था। रामू फिसल गया और गिर पड़ा। वो उठ नहीं पा रहा था। मोती ने ये देखा। वो तुरंत रामू के पास आया और धीरे से उसके पास बैठ गया, जैसे कह रहा हो, डर मत, मैं हूँ। रामू ने मोती का सहारा लिया और किसी तरह उठ खड़ा हुआ। फिर मोती ने खुद ही आगे चलना शुरू किया और सुरक्षित रास्ते से रामू को घर तक ले आया। उस दिन रामू की आंखों में आंसू आ गए। मोती, तू सिर्फ मेरा गधा नहीं, तू मेरा सच्चा दोस्त है। तूने हमेशा मेरा साथ दिया है। उस दिन के बाद रामू ने मोती का और भी ज्यादा ख्याल रखना शुरू कर दिया। वो उसे अच्छा खाना देता, उसे आराम करने देता और कभी उस पर ज्यादा बोझ नहीं डालता। कुछ साल बाद रामू की मेहनत रंग लाई। उसकी फसल अच्छी होने लगी और उसकी हालत सुधर गई, लेकिन उसने कभी मोती को नहीं छोड़ा। जब लोग पूछते, रामू, अब तो तुम अमीर हो गए हो, इस बूढ़े गधे को क्यों रखते हो? रामू मुस्कुरा कर कहता, ये गधा नहीं, मेरा परिवार है। जब मेरे पास कुछ नहीं था, तब ये मेरे साथ था। मोती चुपचाप खड़ा रहता, लेकिन उसकी आंखों में खुशी साफ दिखाई देती थी।